अस्सलाम वालेकुम गाइस, इट्स मी माया उमर। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। वेलकम बैक टू माय न्यू अनदर वीडियो सॉरी। तो मेरे भी चैनल न्यू है वो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा ताकि मेरी जो भी आने वाली न्यू वीडियोस है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें। तो आज मैं करने जा रही हूँ मेकअप। ठीक है, तो आज का मेकअप ट्यूटोरियल आपने देखना है। बालों को मैं करूँगी क्रिम्प और किस तरह से क्रिम्प करूँगी आप देखेंगे। चुटकी से क्रिम्प होने वाला है। तो आज ये हम मैजिक करेंगे और क्रिम्प करके ड्रेस अपना वेयर करके आपको मेकअप करके दिखाते हैं। तो हम चुटकी बजा के अभी आते हैं। कर लिए बाल, ठीक है। ड्रेस भी चेंज हो चुकी है मेरी, ठीक है। अब हम मेकअप करना स्टार्ट करते हैं। मैंने चेहरे पे जो है ना मॉइस्चराइज़ किया हुआ है, फेस पे मॉइस्चराइज़र और सीरम लगा के। अच्छा, मैंने जो मॉइस्चराइज़र यूज़ किया मैं आज आपको बता देती हूँ। मैंने जो यूज़ किया है मॉइस्चराइज़र ये है सैनिटम का है, रिस्टोरिंग फेशियल मॉइस्चराइजिंग क्रीम। ये बहुत अच्छा है, ये मैंने यूज़ किया है, ठीक है। अच्छा जी, अब हम स्टार्ट करते हैं। पहले अपनी जो है आईज़ कंसील कर लेते हैं प्रो कंसील से। पहले कलर करेक्टर से इसको सेट कर लेते हैं। ये रहा मेरा कलर करेक्टर। और जब तक मैं ब्यूटी ब्लेंडर को अपना पानी में डिप कर देते तब तक वो हो जाएगा, ठीक है। ये क्या ये कर लें, ठीक है। इसी के साथ प्रो कंसीलर का हम ये यूज़ कर लेंगे ताकि ये थोड़ा मिक्स हो जाएगा तो इसको ब्लेंड करने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। छोटा मिनी ब्लेंडर मैंने निकालना भूल गई अपना। मेरा छोटा मिनी ब्लेंडर, ओह गॉड जी, ये रहा मेरा मिनी ब्लेंडर। इसको हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, ठीक है। चले ये करेंगे, इससे हम ब्लेंड। देखा, ठीक है। अब मैं अपनी आईब्रोज को प्रैप कर लूँगी, ठीक है। यप, देखिए, ठीक है। ये ब्यूटी ब्लेंडर से, ओ सॉरी, आईब्रोज को मैंने वो सेट कर लिया है। अब स्कूली से सेटिंग कर लेंगे। स्कूली से मैं ये कर रही हूँ, ठीक है। ओके, अब जो है मैं जो यूज़ करूँगी आज मिस रोज़ का वाटर प्रूफ लॉन्ग लास्टिंग मेकअप बेस, ठीक है। ये है, ये रहा बेस, ठीक है। और इस पर मैं थोड़ा सोच रही हूँ कि अपना इसमें वो मार दूँ मेकअप फिक्सर यूज़ करूँ, ठीक है जी। और हम अपना ब्यूटी ब्लेंडर को वेट कर लिया है, अब देन हम यूज़ करेंगे। वाह,
अब ये इसको मैं ब्लेंड करके आपके पास आती हूँ। अब ये देखें मैंने कर लिया ब्लेंड इसको, ठीक है। अब इसमें जो है ना मैं लूज़ पाउडर लगाऊंगी, ठीक है, क्रिस्टीन का लूज़ पाउडर मैं लाइटली सा ले लेके अपने आईज़ के नीचे लगाऊंगी, ताकि मैं अपने जब आई मेकअप करूँ तो आई मेकअप जो है गिरे ना, ठीक है। ओके, देख रहे हैं। अब हम करने लगे हैं मेकअप। तो मेकअप करने से पहले हम जो है अपनी क्या कहते हैं, आई को प्रॉपर पाउडरी कर लें, ठीक है। सही, ओके। अब हम जो है ले रहे हैं ब्रश वाला, ठीक है। ठीक है नहीं, ठीक है, आज पता नहीं क्या हो रहा है, मुझे समझ से बाहर है। खैर जो भी है, हम करते हैं, आप अपना कोई सा भी ट्रांसलेशन कलर लेंगे और या इसके नीचे यहाँ लगा लेंगे, ठीक है जी, ओके। देखिए देखिए, ठीक है। अब थोड़ा सा मैरून शेड लेके नीचे आइस के नीचे लगा लेती हूँ मैं, ओके। अब जो है मैं जो कलर ले रही हूँ, जाला कलर लूँगी, ब्लैक कलर, ठीक है, क्योंकि मैं आज एक्चुअली ब्लैक स्मोकी आइज़ बनाने जा रही हूँ। तो हम इस कलर को लेके अपनी आईलेट्स पे लगाएंगे। वो किस तरह से लगाएंगे मैं आपको बता देती हूँ। ब्रश ले लेते हैं, ठीक है। ये है ब्रश ले लिया मैंने वाला, ठीक है, और ये कलर लिया हमने, ठीक है, ब्लैक कलर, ये आइज़ पे लगा लेंगे। ये देखिए, थोड़ा सा ब्रश को वेट करते हैं, देन लगाते हैं इसका आइज़ पे, ताकि आराम से लग जाए। ये देखिए, वाह, ठीक है। अब जो है मॉर्फी का कलर लेंगे हम, ठीक है, मॉर्फी का एक कलर पिक करेंगे, जिसमें हम ये शेड लेंगे आला मरून, ठीक है। अब इसको लेके हम स्मर्ज कर देंगे ब्लैक के साथ, ठीक है। ये देखिए, देखिए आप, ये हो गया ब्लैक कलर, सही है, ओके। ठीक है, इसको अच्छी तरीके से कर लिया ब्लेंड। अब जो है हमें कट ब्रश लेना है, कट ब्रश को लाइटली सा वेट करना है, देन अपने आईज के नीचे लगाना है, ठीक है। ये
देख सकते हैं आप आवाज़ इसको, ठीक है। अब जो है कोई सा भी ऐसा कलर लेके अपनी आईब्रोज बोन्स को हाईलाइट कर लूँगी विद द हेल्प ऑफ ब्रश। ये ब्रश लिया और मैंने ये सिल्वर पिक कर रही हूँ और हाईलाइट आईब्रोज को हाईलाइट कर लूँगी, ठीक है। अब एक ब्रश लेके मैं ये अपनी आई ड्रॉप आई वाली जगह जो है उस जगह पे ये लगा लूँगी कलर, ठीक है। देखिए आप, देखिए अब जो है ना ये जो आई शेड गिरा है मैं इसको साफ कर लूँगी, ठीक है। अब जो है मैं ब्लश ऑन लगा रही हूँ, ठीक है, पिंक कलर का। ब्लश ऑन लग गया है। अब मैं लगाने जा रही हूँ हाइलाइटर। मेरा हाइलाइटर भी टूट चुका है। हाइलाइटर लगा लिया, सही। अब लगाना है अंडर आई पे हमें वाइट काजल। देखिए, ठीक है जी। अब हम लगाने लगे हैं मस्कारा। मस्कारा लगा लेते हैं। मस्कारा लगा के आते हैं। तो मस्कारा मैंने लगा लिया है। अब लगाना बाकी है लिपस्टिक। अब हम लगा लेते हैं लिपस्टिक। अब लिपस्टिक हम लगाएंगे किस तरह से, लाइट कलर लगाना है क्योंकि हमारा आई मेकअप बहुत ज़्यादा हैवी पे है, तो हम लाइट लिपस्टिक लगेंगे। तो लाइट लिपस्टिक में मैं लगाऊंगी ये वाली लिपस्टिक का कलर। तो उससे पहले जो है मैं अपने लिप्स को ऑनलाइन कर लेती हूँ। ये लगा ली मैंने लिपस्टिक। ओह, ऑनलाइन। अब ये मैं लगा ली लिपस्टिक। ये देखें, हो चुका है मेरा ऑल ओवर लुक। मेरा मेकअप हो गया है कंप्लीट। और आज मैंने बालों को किया है ट्रिम भी, ठीक है। और इयररिंग्स मैंने ये पहने हैं। तो ज़रूर बताइएगा आज का लुक आपको कैसा लगा।
अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना भूलिएगा, और लाइक ज़रूर करिएगा, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा मेरा मेकअप आपको कैसा लगा। अब हम जो एक काम करते हैं, ये करके लूज़ पाउडर हम यहाँ लगा लेंगे, ठीक है, ताकि ये एक जगह से अलग से नुमाया होता है, ठीक है। ठीक है, और ये हो चुका है फाइनल। अब हम एंड में मारेंगे अपना मेकअप फिक्सर फेस पे, ठीक है, विसोस का। मेकअप फिक्सर तो देखें आप कैसा लगा, एक करीब से देखो आईज मेकअप। अगर मेकअप अच्छा लगा तो मुझे ज़रूर बताइए, कमेंट बॉक्स पर डीएम ज़रूर करिएगा कि मेरा मेकअप कैसा लगा। अगर मेरा मेकअप अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसी तरह मेरे चैनल पर बने रहिएगा। जब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, दुआ में बहुत ज़्यादा याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।